दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल मैथमेटिकल पाठशाला में। आज के इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे लीनियर अल्जेब्रा CSIR नेट जून 2016 के सारे क्वेश्चन। टोटल 15 क्वेश्चन पूछे गए थे इस साल, जिनमें से 6 क्वेश्चन 3 मार्क्स के थे एंड 9 क्वेश्चंस वर ऑफ मार्क्स 4.75। सो ओवरऑल वेटेज ऑफ लीनियर अल्जेब्रा इन दिस सेशन वॉज 60.75 मार्क्स। तो 60.75 इज ह्यूज वेटेज। अगर आप इसके में से 50 या 55 मार्क्स अगर अटेम्प्ट कर लोगे तो आपकी हाफ कट ऑफ क्लियर हो जाएगी, बिकॉज जो कट ऑफ जाती है वो अप्रॉक्सीमेटली 100-105 के नेबरहुड में जाती है। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। गिवन अ मैट्रिक्स बी ऑफ ऑर्डर एन क्रॉस एन डिफाइन बाय ई टू द पावर बी इज समेशन जे इज वेरिंग फ्रॉम 0 टू इन्फिनिटी बी टू द पावर जे अपॉन फैक्टोरियल जे। लेट पी बी अ कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल ऑफ बी then e to the power bb. We know by Cayley theorem, if p be characteristic polynomial of b, then it will annihilate b. This p is characteristic polynomial. So it will annihilate b, that is pb is equal to 0. Annihilate matlab it will satisfy b. So pb is equal to 0 matrix. This is your 0 matrix. And they are asking about what is e to the power pb. E to the power pb will give you e to the power 0 matrix, which is nothing but your identity matrix. So, e to the power 0 ko yahan put karenge, agar isko expand karenge, so you will get this result. And e to the power is 0 is simply identity matrix. Isko agar aap expand karenge, so you will be getting identity plus b plus b square upon factorial j factorial 2 and so on. तो यहाँ पे अगर आप e to the power pb का expansion करेंगे तो i plus pb का whole square upon factorial 2 and so on. But pb is your zero matrix. तो ये वाले सारे term zero matrix बन जाएंगे. This will be your identity matrix. So correct option is option A. So this one is easy. हम लोग पार्ट बी के क्वेश्चन डिस्कस करें। दिस इज ऑफ मार्क्स 3। क्वेश्चन नंबर 2, दिस क्वेश्चन इज बेस्ड ऑन क्वाड्रेटिक फॉर्म और बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन। लेट ए बी एन क्रॉस एन रियल मैट्रिक्स नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स। सपोज देयर एग्जिस्ट एक्स इन आर एन सच दैट एक्स ट्रांसपोज ए एक्स इज नेगेटिव। देखिए, आपके पास कोई भी बाइलिनियर फॉर्म होती है, से बी इज अ बाइलिनियर फॉर्म, सो यू कैन डिफाइन फ्रॉम एफ एन क्रॉस fn to f if your vector space is finite dimensional, otherwise you can replace this f with v. Agar in general hai, so you can define from v cross v to f. B of x comma y is y trans y theta ax, where this a is a metric. Here I should write y transpose ax, where this A is a metric representation of B. Every bilinear transformation has a metric representation. So this A is a metric representation. And agar aap ispe quadratic form define karoge, so Q is a quadratic form defined from V to F. This is defined as Q of X is a B of X comma X. Agar aap ye dono slot same le loge, so that represent a quadratic form. So this is defined as X transpose AX, where A is a metric representation of this Q. And एक और स्टेटमेंट लिखते हैं। अगर कोई भी रियल सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, A is real symmetric, तो ये स्टेटमेंट सिर्फ रियल सिमेट्रिक के लिए है। A is positive definite if and only if each eigenvalue is positive. इन सारे स्टेटमेंट के प्रूफ हम लोगों ने अपने लेक्चर में करा रखे हैं, तो आप वहां पर भी देख सकते हैं अगर जिसको डिटेल प्रूफ चाहिए तो। A is negative definite if and only if each eigenvalue is negative. A is indefinite
if and only if there exist non-zero x, non-zero y such that qx into qy is negative. यानी कि क्यू एक्स आपकी या क्यू एक्स पॉजिटिव होगी या क्यू वाई नेगेटिव होगी, सॉरी, या क्यू एक्स पॉजिटिव होगी या क्यू वाई पॉजिटिव होगी, यानी कि ये दोनों हमेशा अपोजिट साइन के साथ ऑकर होंगे. इस कंडीशन का मतलब होता है आइदर क्यू एक्स इज नेगेटिव और क्यू वाई इज नेगेटिव. सो वन ऑफ देम इज नेगेटिव एंड वन इज पॉजिटिव. सो इनडेफिनिट का मतलब ये होता है, अगर बेसिक डेफिनेशन से आप देखोगे तो पॉजिटिव डेफिनेट का मतलब होता है दिस क्यू एक्स विच इज सेम एज एक्स ट्रांसपोज ए एक्स is positive for every non-zero x. Negative definite का मतलब होता है this qx which is x transpose ax is negative for every non-zero x. एक और term होता है जिसको आप positive semi-definite और positive negative definite भी define कर दो. तो positive semi-definite का मतलब होता है कि ये हमेशा greater than or equal to zero रहेगा and at least एक x ऐसा मिलेगा जिसके लिए ये zero होगा for some non-zero x. सिमिलरली नेगेटिव सेमी डेफिनेट भी आप डिफाइन कर सकते हैं एंड दिस इज इनडेफिनेट. नाउ योर मैट्रिक्स इज रियल सिमेट्रिक एंड नॉन सिंगुलर, तो उसकी सारी की सारी आइगन वैल्यू नॉन जीरो है, दैट थिंग इज क्लियर. चलिए ये चीज नोट कर लीजिए ताकि क्वेश्चन को अच्छे तरीके से हम लोग कर सकें. सो दे हैव गिवन सपोज देयर एग्जिस्ट एक्स इन आर एन such that x transpose ax is negative. So one thing is clear, this cannot be positive definite. क्योंकि positive definite के लिए हमेशा positive होनी चाहिए. So this is not positive definite. And this is for some x, not for every x. Option A, determinant of A is negative. अगर मैं एक example A construct करूँ, say minus 1, 0, 0, minus 1. सो अगर आप इसकी क्वाड्रेटिक फॉर्म डिफाइन करेंगे दैट विल बी एक्स ट्रांसपोज ए एक्स दैट विल गिव यू दिस एक्स इज अ मेंबर ऑफ आर टू सो दिस इज ऑफ द फॉर्म एक्स वन कॉमा एक्स टू माइनस वन जीरो जीरो माइनस वन एक्स वन एक्स टू. इसको मल्टीप्लाई करोगे तो यू विल गेट माइनस एक्स वन स्क्वायर माइनस एक्स टू स्क्वायर. सो इफ यू पिक एनी नॉन जीरो एक्स दिस क्वांटिटी इज ऑलवेज नेगेटिव बट दिस ए इज अ माइनस आइडेंटिटी मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर टू सो डिटर्मिनेंट ऑफ ए इज वन and this is satisfying this condition for each non-zero x. So option A is false. Option B, B is equal to minus A is positive definite. अगर मैं minus A लूँगा तो क्या वो हमेशा positive definite होगा? एक A matrix बनाते हैं, say 1, 0, 0, minus 1. अगर आप इससे associated quadratic form निकालेंगे, by similar logic x1, x2 into this matrix into x1, x2. So you will be getting x1 square minus x2 square. Because this represents the coefficient of x1 square, this represents the coefficient of minus x, sorry, this represents the coefficient of x square, which is minus 1. So qx is equal to x1 square minus x2 square. And this is symmetric, non-singular. So option B, B is equal to minus A is positive definite. Kya ye positive definite hai? That is, kya ye 0 hai for every non-zero x1, x2 in R2. Clearly, this is non always positive. If you take your x1 is 0, then this form is always negative definite. तो अगर आप इस type के element लोगे, say 0, x2 type के element, तो ये condition hold नहीं होगी. So this is not, or sorry, this is for qx. इसके लिए अगर आप b matrix लोगे, say b is equal to minus a. That is minus 1, 0, 0, 1. इसके लिए quadratic form लोगे आप, say qbx. तो ये आ जाएगी minus x1 square plus x2 square. तो इसमें अगर आप इस टाइप के एलिमेंट पिक करोगे x1 कॉमा 0 टाइप के तो ये सारे के सारे एलिमेंट नॉन नेगेटिव होंगे बिकॉज अगर आपने x1 को 0 लिया तो 0 हो जाएगा अदरवाइज x1 नॉन जीरो पिक करते ही ये सारे एलिमेंट नेगेटिव हो जाएंगे. सो दिस इज नॉट पॉजिटिव डेफिनेट इन जनरल. सो ऑप्शन बी इज फॉल्स. ऑप्शन सी देयर एग्जिस्ट y इन Rn सच दैट y ट्रांसपोज a इनवर्स y इज नेगेटिव. देखिए वी हैव गिवन दैट देयर एग्जिस्ट सम एक्स इन आर एन सच दैट एक्स ट्रांसपोज ए एक्स इज नेगेटिव.
So this cannot be positive definite. This may be negative definite, but this cannot be positive definite. Since A is symmetric, and we know that A is positive definite if and only if there exists some positive eigenvalue. But ये condition किसको represent कर रही है? एक ना एक x ऐसा मिल रहा है जिसके लिए ये condition negative हो रही है. So I can say this A must have some negative eigenvalue. So force A must have some negative eigenvalue because सारी eigenvalue non-zero है. Because A is non-singular and A is not positive definite because this condition. So this A must have some negative eigenvalue. A के पास कोई भी negative eigenvalue, say lambda is a negative eigenvalue. So उसके corresponding क्या eigenvector मिलेगा? So X is an eigenvector corresponding to lambda and this lambda is negative. Since this A is invertible, I can operate A inverse. So I will be getting X is equal to lambda time A inverse X, operating A inverse from left side. This will give me A inverse X barabar 1 by lambda into X. Lambda is non-zero, so this 1 by lambda is well defined. And this lambda is negative, so this 1 by lambda is also negative. So this A inverse has some negative eigenvalue. This A inverse has some negative eigenvalue. Chaliye. Agar aapne ye eigenvalue ke liye is form ko likha. So Y transpose AY. So I'm just taking this X here. So this is my X transpose. This is A. This is X. So this is my eigenvector. So this will give me AX is equal to lambda X. Sorry. It is asking for A inverse now. So this is A inverse. This is A inverse X. This is X transpose. A inverse X ko I can replace with 1 by lambda X. Since this is a constant, so I can write this 1 by lambda X transpose X. Since this 1 by lambda is negative, if your lambda is negative, and this X transpose X will give you X1 square plus X2 square plus up to XN square. So this will give you one cross one vector, which is X1 square plus X2 square plus XN square. So each member in X transpose X is positive or non-negative because this X is non-zero. So each member is non-negative in this, and at least one member is non-zero. So this will give you 1 by lambda X1 square plus X2 square plus up to XN square, and this quantity is going to be negative because this is positive and this 1 by lambda is negative. So you can always find such Y. So option C is true and this is single correct. So option C is going to be true. Option D, for all Y in Rn, Y transpose A inverse Y is negative. Ye bhi false ho jayega because it is saying for every Y. So I can give you some example. Choose your A 1 0 0 minus 1. So I can find A inverse. A inverse will be, determinant is minus 1, so minus 1 se divide lagate. This entry 1, this entry 1, this is 0 0. So this is 1 0 0 minus 1. So this is your A inverse, and A inverse is not negative definite because it has positive eigenvalue and negative eigenvalue, and this is symmetric. So this is not negative definite. The last option is for negative definite. So option D is false. So option C is correct. Chaliye. Question number 3 pe aate hain. Let A is equal to 1 0 0 minus 1. Let F is a bilinear transformation from R2 cross R2 to R be defined by F of UW is going to W transpose AU, where your A is 1 0 0 minus 1. Option A, there exists an eigenvector V of A such that AV is perpendicular to V. Dekhiye, they have given bilinear transformation. So orthogonality you have to observe with respect to the bilinear transformation.
देयर एग्जिस्ट एन आइगन वेक्टर वी ऑफ ए सच दैट ए वी इज परपेंडिकुलर टू वी. लेट वी इज एन आइगन वेक्टर सच दैट ए वी इज परपेंडिकुलर टू वी. अगर ए वी परपेंडिकुलर टू वी हुआ दैट इज बाइलिनियर फॉर्म ऑफ वी कॉमा ए वी इज गोइंग टू बी जीरो. सो अकॉर्डिंग टू दिस डेफिनेशन आई मस्ट हैव ए वी ट्रांसपोज एंड दिस इज माई ए एंड दिस इज माई वी. सो आई विल हैव दिस. अगर इसको ओपन करेंगे सो यू विल बी हैविंग वी ट्रांसपोज ए ट्रांसपोज ए वी. नाउ दिस इज सेम एज ए वी ट्रांसपोज ए वी एंड आई नो दैट x ट्रांसपोज x इज जीरो इफ एंड ओनली इफ x इज जीरो. क्योंकि आप x ट्रांसपोज x को ओपन करोगे तो यू विल बी गेटिंग x1 स्क्वायर प्लस x2 स्क्वायर प्लस अप टू xn स्क्वायर. इनको मल्टीप्लाई कराओगे तो x1 x2 xn दिस इज माय कॉलम वेक्टर x1 x2 एंड xn. सो इसको ओपन करोगे तो x1 स्क्वायर प्लस अप टू xn स्क्वायर एंड ईच टर्म इज नॉन नेगेटिव एंड सम ऑफ दिस टर्म इज गोइंग टू बी जीरो. सो दिस विल फोर्स दैट ईच xi इज जीरो हेंस योर x इज गोइंग टू बी अ जीरो वेक्टर. And this AV is a member of R2 because A is a 2 cross 2 matrix. This V is a 2 cross 1 vector. So this is a 2 cross 1 vector. So this AV transpose AV, suppose this quantity is 0. So this will force that your AV vector has to be 0 vector. But since your A is invertible matrix and this AV is equal to 0 will give you a system of 2 linear equation. This A is a matrix and this V. So AV is equal to 0 will give you, यहाँ पर उससे ऑपरेट करा के देख सकते हो 1, 0, 0 माइनस 1. V किस फॉर्म का होगा? V1, V2. This is your 0 vector. So this will give you 1 V1 बराबर 0. And here you will get minus V2 is 0. So V2 is going to be 0. But this V is an eigen vector. And we know that eigenvector is a non-zero vector. But here I am getting this v1, v2 is 0. Hence, this v is a 0 vector. So, this v cannot be perpendicular to av or av cannot be perpendicular to v. So, this is option false. चलिए, option b की बात करते हैं. Option b, the set v in R2 such that f of v comma v is 0 is a non-zero subspace of R2 is a non-zero subspace. Check कर सकते हैं. This set is nothing but v in R2 such that f of v comma v की definition v transpose av is 0 which is equivalent to collection of all v in R2 such that v is of the form v1, v2, a is 1, 0, 0 minus 1 and this is v1, v2, this is 0. So collection of all v in R2 such that this is v1 or you will get v1 square minus v2 square is equal to 0. So you will get this condition. So this is collection of all v1 comma v2 in R2 such that v1 square minus v2 square is 0 vector. Clearly this is not a subspace. This is not a subspace because this is not a line passing through origin. This is not whole R2. This is not your trivial space. You can verify this is not a subspace by taking some v1 comma v2. So you can fail the property of additivity or scalar multiplication. Or you can observe, चलिए इसको इस टाइप से कर लेते हैं. क्लियरली वी कैन ऑब्जर्व दिस इज नॉट अ सब स्पेस. बट फॉर योर अंडरस्टैंडिंग अगर मैं इसे कोई भी दो मेंबर पिक करता हूं, लेट वी वन, लेट x comma y be any two member of this set. Let me call this set SS. अगर ये इसके member होंगे, so I will have condition
एक्स वन कॉमा एक्स टू इज योर एक्स वेक्टर, वाई वन कॉमा वाई टू इज योर वाई वेक्टर. सो आई मस्ट हैव कंडीशन एक्स वन स्क्वायर माइनस एक्स टू स्क्वायर इज जीरो, वाई वन स्क्वायर माइनस वाई टू स्क्वायर इज जीरो. सो आई जस्ट वॉन्ट टू प्रूव दैट देयर सम इज ऑल्सो इन साइड दिस. सो इसका सम क्या कितना हो जाएगा, एक्स प्लस वाई दैट विल बी योर एक्स वन प्लस वाई वन कॉमा एक्स टू प्लस वाई टू. अगर ये सम इसके अंदर होगा सो दिस शुड सेटिस्फाई दिस कंडीशन. सो आई शुड हैव एक्स वन प्लस वाई वन का स्क्वायर माइनस एक्स टू प्लस वाई टू का होल स्क्वायर. दिस क्वान्टिटी शुड बी जीरो इफ दिस सम इज इन साइड दिस, एंड दिस क्वान्टिटी इज एक्स वन स्क्वायर प्लस वाई वन स्क्वायर प्लस टू एक्स वन वाई वन माइनस एक्स टू स्क्वायर माइनस वाई टू स्क्वायर माइनस टू एक्स टू वाई टू. क्लियरली दिस दिस थिंग इज जीरो, दिस थिंग इज जीरो. सो दिस एंड दिस गोइंग टू बी जीरो, दिस एंड दिस गोइंग टू बी जीरो, बट आई विल बी हैविंग टू टाइम्स एक्स वन वाई वन माइनस एक्स टू टाइम एक्स टू वाई टू, बट दिस इज नीड नॉट टू बी जीरो ऑलवेज. सो दिस इज टू टाइम एक्स वन वाई वन माइनस एक्स टू वाई टू, बट दिस टर्म नीड नॉट टू बी जीरो. सो यू कैन चूज एलिमेंट इन सच अ वे सच दैट दिस थिंग इज नॉट गोइंग टू बी जीरो, देन यू कैन फेल दिस टू बी अ सब स्पेस. सो दिस need not to be a subspace because this is not closed under addition. So this is false. Option B is also false. Now let us come to the option C. If V, W in R2 are non-zero vectors such that F VV is 0, F WW is 0, then V is a scalar multiple of W. See, if F of V, V is 0, which is same as F of W, W. So this is your collection of all V in R2 such that V1 square minus V2 square is 0, that we have discussed just now, and this is collection of all W in R2 such that W1 square minus W2 square is 0. So you can pick your element in such a way, like say this element 2 comma 2, and pick this element 2 comma minus 2. This will satisfy this. This will satisfy this condition. But these two vectors are not a scalar multiple of each other, and these are two non-zero element. So option C is also false. So if your question is correct, then option D has to be true. For every V in R2 such, there exists a non-zero W in R2 such that F of V comma W is going to be 0. So this we can prove, option D. Let W is a non-zero vector. So F of V comma W, which is defined as W transpose AV, W is of the form W1 comma W2, A1 0 0 minus 1, V is your column vector, say V1, V2. इसको अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे सो आई विल बी हैविंग इन फर्स्ट स्लॉट आई विल हैव दिस इज डब्ल्यू वन कॉमा माइनस डब्ल्यू टू, एंड हियर आई हैव वी वन वी टू, एंड दिस क्वांटिटी इज गोइंग टू बी जीरो. सो आई विल हैव डब्ल्यू वन वी वन माइनस डब्ल्यू टू वी टू इज जीरो. नाउ दिस इज सेम एज सिंस दिस डब्ल्यू इज नॉन जीरो, सो एट आइदर डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू एटलीस्ट वन ऑफ देम मस्ट बी जीरो, मस्ट बी नॉन जीरो. So I will have W1 V1 बराबर W2 V2. Since W is non-zero, so at least one of them, either W1 is non-zero or W2 is non-zero or both are non-zero. So without loss of generality, I am assuming my W1 is non-zero. So if W1 is non-zero, I can take V1 is equal to W2 time W2 upon W1 into V2. So if you give me any vector, if you give me any vector V, I can give you W in such a way which satisfy this condition, and this is true for each V. You give me any V, I can give you W in such a way. So this option is true, option D. So this one is little bit logical question. Agar aapne concept acche se padhe hue to aap isko hardly 3 se 4 minute lagenge aapko karne mein. Question number 4.
लेट ए बी अ एन क्रॉस एम मैट्रिक्स एंड बी बी अ एन क्रॉस वन वेक्टर विद रियल एंट्रीज. क्वेश्चन नंबर फोर, दिस ए बी इज एन क्रॉस एम मैट्रिक्स. वी नो दैट एवरी मैट्रिक्स रिप्रेजेंट अ लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन. सो दिस मैट्रिक्स इज अ लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन फ्रॉम आर एम टू आर एम. जितने आपके पास कॉलम्स होते हैं उतने ही डायमेंशन का डोमेन स्पेस, जितनी रोज होती हैं उतने डायमेंशन का कोई डोमेन स्पेस होता है. एंड बी इज एन क्रॉस वन वेक्टर. सपोज द इक्वेशन ए एक्स इक्वल टू बी. डिफाइन अ यूनिक सॉल्यूशन, देन वी कैन कंक्लूड दैट वी नो दैट दिस इक्वेशन रिप्रेजेंट अ यूनिक सॉल्यूशन इफ एंड ओनली इफ नलिटी ऑफ ए इज जीरो. सो दिस हैज यूनिक सॉल्यूशन if and only if nullity of A is zero. If nullity of A is zero, by rank nullity theorem, it will force that rank of A is going to be M. And we know that the range space is always a domain of codomain space, is a subspace of codomain space. So this range space is a subspace of codomain space, and codomain space is of dimension N. So range space must have dimension less than or equal to the dimension of codomain space. So option B is going to be true. N is bigger than or equal to M. Agar aap isme discard karoge, so that will take more time. So if you have studied concept well, then you can use this concept. The range space is always a subspace of a codomain space. So range space ki dimension hamesha codomain space se less hogi. So this you can use. And this is single correct. So no need to check other options in examination. So option B is true. Question 5. Let V be the vector space. देखिए जो ये question है अभी तक मैंने जितने भी year के question observe करें हर किसी paper में एक ना एक question जो nilpotent operator होता है या nilpotent matrix पे होता है वो हमेशा पूछा जाता है. Let V be the vector space of all real polynomials of degree less than or equal to 10. Let T P X बराबर P dash X for P belongs to V. Be a linear transformation. The consider the basis 1 x x square up to x to the power 10 of V. Let A be the matrix of T with respect to this basis. Then T is a linear operator from P10 to P10. T is going to or T is sending Px to P dash x. And A is a metric representation of T with respect to standard basis. तो बेसिस आपको गिवन है, बेसिस इज स्टैंडर्ड बेसिस 1 एक्स एक्स स्क्वायर अप टू एक्स टू द पावर 10. सो द मैट्रिक रिप्रेजेंटेशन विल बी ऑफ ऑर्डर 11 क्रॉस 11. अगर आप मैट्रिक रिप्रेजेंटेशन फाइंड करेंगे तो टी ऑफ 1 विल गो टू 0 अकॉर्डिंग टू दिस. एंड इसको आप इसके रिप्रेजेंटेशन में लिखोगे तो 0 1 प्लस 0 एक्स प्लस 0 एक्स टू द पावर 10. सिमिलरली T of x को अगर आप लिखोगे सो T of x will go to 1. इसको लिखोगे 1 into 1 plus 0x plus up to 0x to the power 10. T of x square will go to 2x. 2x can be written as 0 times 1 plus 2 times x plus 0 times x square plus up to 0 times x to the power 10. So metric representation बनाता हूँ मैं directly. Metric representation of T with respect to beta s to beta s. First element के जो coordinate है that is 0, 0, सारे के सारे 0 हैं, 0, 0, 0, 0. Second के respect में जो coordinate आपके 1, 0, 0, 0. X square के respect में जो coefficient है that is 0, 2, 0, 0, 0. So 0, 2, 0, 0, 0. Next के respect में जाएंगे 0, 0, 3, 0, 0, 0. नेक्स्ट आएंगे 0 0 0 4 0 0 0 0 0 एंड जो 10th के रिस्पेक्ट में आएगा 10 0. तो t की पावर x की पावर t x की पावर 10 जाएगा आपका 10 टाइम x की पावर 9 पर. सो उसके कोऑर्डिनेट हो जाएंगे 0 टाइम 1 प्लस 0 टाइम x प्लस अप टू 0 टाइम x टू द पावर 8 प्लस 10 टाइम्स x टू द पावर 9 प्लस 0 टाइम x टू द पावर 10. सो दिस इज योर मैट्रिक्स. क्लियरली दिस मैट्रिक्स इज अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स. And each eigen value is 0. And we know that a matrix is nilpotent if and only if each eigen value is 0. So this matrix has each eigen value 0. So this matrix is nilpotent matrix. Option A, trace of A is 1. False. Dekh sakte ho.
डिटर्मिनेंट ऑफ ए इज जीरो, क्लियरली ट्रू है क्योंकि सारी डायगनल एंट्री आइगन वैल्यू है एंड डिटर्मिनेंट इज प्रोडक्ट ऑफ आइगन वैल्यू, सो डिटर्मिनेंट ऑफ ए इज जीरो, सो ऑप्शन बी। एंड अगर आप एग्जामिनेशन हॉल में एक ऑप्शन वेरीफाई कर चुके तो बाकी के वेरीफाई नहीं भी करेंगे तो काम चल जाएगा। ऑप्शन सी, देर इज नो एम इन एम इन एन सच दैट ए टू द पावर एम इज जीरो बट दिस इज निलपोटेंट ऑपरेटर सो वी मस्ट हैव टी टू द पावर टेन इज जीरो ऑपरेटर बिकॉज दिस इज निलपोटेंट एंड निलपोटेंसी का जो मैक्सिमम इंडेक्स होता है दैट इज ऑर्डर ऑफ योर मैट्रिक्स दैट इज 11 नॉट 10। ऑप्शन डी, ए हैज अ नॉन जीरो आइगन वैल्यू फॉल्स, सो ऑप्शन बी इज द ओनली करेक्ट। क्वेश्चन नंबर 6, लेट x इज इक्वल टू x1, x2, x3, y बराबर y1, y2, y3 बी द मेंबर ऑफ R3 एंड बोथ आर लीनियरली इंडिपेंडेंट। डिफाइन डेल्टा इज इक्वल टू x2, y3 माइनस x3, y2, डेल्टा 2 इज x1, y3 माइनस x3, y1, डेल्टा 3 इज इक्वल टू x2, x1, y2 माइनस y1, x2। इफ v इज द स्पैन ऑफ x, y, देन दिस v इज इक्विवेलेंट टू, आपको कुछ ऑप्शन गिवन है, अगर आप इनको ऑप्शन को बारी बारी से वेरीफाई करोगे हो सकता है क्वेश्चन आपसे सॉल्व नहीं हो, हो जाएगा बट इट विल टेक टाइम, सो यू कैन थिंक इन मोर लॉजिकल वे, दिस v इज स्पैन ऑफ x, y, आप इस v का कोई भी मेंबर पिक कीजिए, लेट u v w बी एनी आर्बिट्री मेंबर ऑफ v बिकॉज दिस इज स्पैन ऑफ दिस टू वेक्टर्स एंड दीज आर मेंबर्स ऑफ R3, सो आई एम पिकिंग एनी आर्बिट्री एलिमेंट इन v, सो आई मस्ट हैव कंडीशन दिस x, y एंड दिस वेक्टर u v w मस्ट बी लीनियरली डिपेंडेंट, मस्ट बी लीनियरली डिपेंडेंट, सो दिस थ्री वेक्टर्स मस्ट बी लीनियरली डिपेंडेंट बिकॉज दिस इज दिस x एंड y आर ऑलरेडी लीनियरली इंडिपेंडेंट एंड दिस मेंबर इज अ मेंबर ऑफ दिस v, सो दिस मेंबर कैन बी जनरेटेड बाय अ लीनियर कॉम्बिनेशन ऑफ दिस टू, सो दिस सेट इज गोइंग टू बी लीनियरली डिपेंडेंट सेट, तो अगर ये लीनियरली डिपेंडेंट है तो मैं इनसे जनरेटेड मैट्रिक्स बनाऊंगा दैट विल गिव मी द जीरो डिटर्मिनेंट, तो इनसे जनरेटेड मैट्रिक्स बनाते हैं, फर्स्ट एंट्री रखते हैं से जीरो यू वी डब्ल्यू, सेकेंड एक्स वन एक्स टू एक्स थ्री वाई वन वाई टू वाई थ्री, सो आई मस्ट हैव डिटर्मिनेंट ऑफ जीरो ऑफ दिस मैट्रिक्स, इसका डिटर्मिनेंट फाइंड कीजिए कितना आएगा, u टाइम्स x2 y3 माइनस x3 y2 माइनस v टाइम x1 y3 माइनस y1 x3 प्लस w टाइम x1 y2 माइनस y1 x2, सो दिस डिटर्मिनेंट इज गोइंग टू बी जीरो एंड दे हैव गिवन दिस इज माय डेल्टा 1 दिस इज डेल्टा 2 दिस इज डेल्टा 3, सो पुट डेल्टा 1 in place of this, delta 2 in place of this, delta 3 in place of this. So your v is going to be option first. Collection of all u, v, w in R3 such that delta 1 u minus delta 2 v plus delta 3 w is 0. So option A is correct. So ye aapke sare question the jo part B ke question the. Now let us come to the question number 7. This is of 4.75 marks. Let V be the vector space of all complex polynomials P with degree less than or equal to M. Let T is a linear map from V to V such that TPX is going to P dash 1 where X is in C. Which of the following are correct? So they have given a T map from Pn over R to Pn over R, sorry, Pn over C to Pn over C. So entries are C and you can denote this as C and X. In both the way you can express T sending your Px to P dash at 1. देखिए जब भी आपको इस टाइप के क्वेश्चन मिले तो पहले आप थोड़ा सा उसको ऑब्जर्व कीजिए कि मैपिंग बोल क्या रही है, टी ऑफ पी एक्स इज गोइंग टू पी डैश एट वन
देखिए पी डैश एट वन, आपके पास आप कोई भी पॉलिनोमियल लो, देन उसका डेरिवेट करो, देन उसकी वैल्यू फाइंड करो वन पर। अगर आप किसी भी पॉलिनोमियल की किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर वैल्यू फाइंड करोगे तो यू विल ऑलवेज गेट अ कॉन्स्टेंट, यू आर नॉट गेटिंग एनी टर्म ऑफ एक्स, एनी टर्म ऑफ एक्स स्क्वायर और सम अदर, यू विल ऑलवेज गेट अ कॉन्स्टेंट टर्म इफ यू फाइंड द वैल्यू ऑफ अ फंक्शन एट पर्टिकुलर पॉइंट। सो यू आर फाइंडिंग योर वैल्यू ऑफ पी डैश एट पॉइंट वन। सो जो आपकी रैंक होगी वो हमेशा वन फिक्स हो जाएगी, क्योंकि अगर आप इस मैपिंग से टी ऑफ वन की इमेज फाइंड करो, टी ऑफ वन विल गो टू जीरो, टी ऑफ एक्स की इमेज फाइंड करोगे तो यू विल गेट वन, टी ऑफ एक्स स्क्वायर की इमेज फाइंड करो यू विल गेट टू एक्स एट एक्स इक्वल टू वन, दैट इज टू। तो आपकी जो रेंज में ना हमेशा कॉन्स्टेंट टर्म जनरेट होंगे, एंड एवरी कॉन्स्टेंट टर्म कैन बी जनरेटेड बाय सिंगल टर्म वन। सो द रेंज स्पेस इज ऑफ डायमेंशन वन, सो रैंक ऑफ दिस टी इज गोइंग टू बी वन, सो इज गोइंग टू बी वन। So by rank nullity theorem, I know that rank t plus nullity of t is dimension of domain space, and dimension of domain space is n plus 1, because this is a polynomial of degree n. Isko generate karne ke liye aapko total n plus 1 vector chahiye, 1x x square up to x to the power n. So total n plus 1 vector. So nullity of t is going to be n. And question finish. Dimension of kernel t is n and dimension of range t is 1. Option A and option B. अगर आप इनको मैट्रिक रिप्रेजेंटेशन से करोगे तब भी ये क्वेश्चन आसानी से हो जाएगा, मैट्रिक रिप्रेजेंटेशन से करोगे तो भी हो जाएगा, आपकी सिर्फ पहली रो आएगी जो नॉन जीरो आएगी, बाकी सारी रो जीरो आएंगी, बट दैट विल टेक लिटिल बिट मोर टाइम एज कम्पेयर टू दिस मेथड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताते हैं, क्वेश्चन नंबर 8। कंसिडर अ रियल वैक्टर स्पेस वी ऑफ पोलिनोमल्स ऑफ डिग्री लेस देन और इक्वल टू डी, फॉर पी बिलोंग्स टू वी define a notation p subscript k as max of p0 mod p dash 0 mod up to pk 0 ka mod, where pi at 0 is the ith derivative of v evaluated at 0. Then this notation defines a norm on v if and only if. So first we should know the definition of norm. We know that this represents a norm if and only if it satisfies certain property. So norm is a function defined from a vector space v to r plus union 0. So this represent a norm if this satisfy this certain condition. Norm of x is 0 if and only if x is 0 is bigger than or equal to 0 for every x in v. Second, norm of alpha x is same as mod alpha norm x, where alpha is in field, x is in vector space. And norm of x plus y is less than or equal to norm x plus norm y for every x comma y is in x. This third property is called triangular inequality. That means sum of two sides of any triangle is bigger than or equal to the rest side with modulus wise. चलिए जो आपको given है, this v is a polynomial of degree d, degree less than or equal to d. So I can say this is my r dx and this notation is defined as max of p0 mod mod p dash 0 up to mod pk at 0. So this represents a norm if this satisfies every property. एक आर्बिट्री मेंबर पिक करते हैं, लेट पी एक्स बी एनी आर्बिट्री मेंबर ऑफ वी, सो आई शुड हैव नॉर्म ऑफ पी इज जीरो इफ एंड ओनली इफ पी इज जीरो, सो नॉर्म ऑफ पी जीरो इफ एंड ओनली इफ पी एक्स इज जीरो, बट दिस नोटेशन इज डिफाइंड एज मैक्स ऑफ मॉड पी जीरो अप टू मॉड पी के एट जीरो is 0 if and only if px is 0. Since each quantity inside with modulus and this the maximum of this is going to be 0, so each quantity has to be 0. This will force p0 at 0, p dash at 0 is 0, pk at 0 is 0 if and only if px is 0.
Now, kth derivative of 0, p at 0 is vanishing. And px is arbitrary member of v. So I should have this condition. अगर आपने इसका कोई भी arbitrary member pick करा है, so it will look like a naught plus a1x plus an x to the power n. Now observe this. आपका जो kth derivative है वो 0 पर vanish होना चाहिए. जो kth derivative है वो 0 पर vanish होना चाहिए हर एक polynomial के लिए. अगर मैं in general कोई polynomial qx लेता हूँ, say अगर ये डिग्री 1 का polynomial है तो आप q dash find करोगे, so that will give you constant term. अगर आप double derivative find करोगे, so it will vanish. तो जितने डिग्री का polynomial होता है अगर आप उतनी बार उसको derivate करोगे तो ज़रूरी नहीं है उस पर वो vanish हो जाए. This is a polynomial of degree 1, तो अगर आप इसको एक बार derivate करोगे this will give you a constant term. अगर ये 2 डिग्री का होगा तो ये 2 बार derivative करने पर आपको 2 देगा. तो जितने डिग्री का polynomial है जब आप उसको उतने बार derivate करोगे तो उसके पास जितने भी टर्म होंगे वो कांस्टेंट टर्म होंगे. तो आपको एटलीस्ट उससे एक ज़्यादा बार डेरिवेटिव करना पड़ेगा उसको जीरो करने के लिए. सो दिस पॉलिनोमियल का के डेरिवेटिव वैनिशिंग एट जीरो इफ एंड ओनली इफ दिस के इज बिगर देन और इक्वल टू डी प्लस वन. अगर आपने डी प्लस वन लिया है के को तब तो ये हमेशा वैनिश हो जाएगा, अदरवाइज ये वैनिश नहीं होगा. तो आपके पास कोई भी पॉलिनोमियल है डिग्री डी का, तो अगर आपको उसको वैनिश करवाना है कंप्लीटली तो आप अगर d बाय डेरिवेटिव करोगे तो उसके पास टर्म आएगा d इंटू डी माइनस वन अप टू डी माइनस वन तक. लेकिन आप जैसे उसको d प्लस वन बाय डेरिवेट करोगे यू विल गेट जीरो. सो दिस k डेरिवेटिव ऑफ p इज वैनिशिंग इफ एंड ओनली इफ k इज बिगर देन और इक्वल टू d प्लस वन. ऑप्शन ए k इज बिगर देन और इक्वल टू d माइनस वन फॉल्स इफ यू पिक पी एक्स टू बी एक्स टू द पावर k एंड d इज इक्वल टू k. So find k derivative of x, you will get k factorial not zero vector. And if you find k derivative at 0, then you will get k factorial not zero. So this k derivative of p will not vanish at 0 if you choose this condition. This d equal to k is not satisfying this condition. So option a is false, b is false. देखिए c में doubt है क्योंकि जब मैंने इस question को solve करा तो correct option c given है, but this c should not be true. Because we should have k is strictly bigger than d. K is bigger than or equal to d plus 1. This will satisfy one side, not the other side. So this k is strictly bigger than d. Option C according to CSIR, not according to me. So this k should be bigger than d. Option D, k is less than d minus 1. Ye false ho jayega. So according to CSIR, question number 8, option C. But according to me, this question is false. Question number 9. Let A comma B be n cross n real matrices such that determinant of A is bigger than 0, determinant of B is less than 0. For 0 less than or equal to t less than or equal to 1, consider CT which is TA plus 1 minus T time B. Then basically this represents the straight line joining A and B. तो आपके आर एन स्क्वायर में या एम एन आर में कहीं ना कहीं पर ये मैट्रिक्स हैं ए और बी जिनके डिटर्मिनेंट गिवन है आपको एक का पॉजिटिव एक का नेगेटिव. सो दिस वी हैव गिवन एंड दिस सी टी फंक्शन बेसिकली दिस इज अ पाथ फंक्शन एंड पाथ फंक्शन इज ऑलवेज कॉन्टिन्यूस फंक्शन बिकॉज दिस इज अ लाइन ज्वाइनिंग ए एंड बी. सो दिस इज अ फंक्शन फ्रॉम क्लोज 0, 1 टू m and r. Okay, this will give you always matrices. So this is a continuous map from close 0, 1 to m and r. Option A, CT is invertible for each t in 0, 1. Kya zaruri hai? For each t, this will be invertible. Agar main A or B, say A ko maine pick kara, 1, 0, 0, 1. B ko pick kar lete hain. या फिर और लार्जर ऑर्डर का पिक करते हैं इसको ए को पिक करते हैं आइडेंटिटी और बी को पिक करते हैं माइनस आइडेंटिटी. सो दिस विल गिव यू
ऐसे ना करके कुछ अलग तरीके से करते हैं. सी टी इज इन्वर्टेबल फॉर ईच टी इन 01. अगर मैं टी को पिक करता हूं से 1/2, अगर मैंने सी को पिक करा है 1/2, सो आई विल हैव ए प्लस बी बाई टू. अगर ए का डिटर्मिनेंट पॉजिटिव है, बी का डिटर्मिनेंट नेगेटिव है, तो क्या ए प्लस बी का डिटर्मिनेंट जो होगा वो भी हमेशा पॉजिटिव होगा? ए को पिक करते हैं या नॉन जीरो होगा? ए को पिक करते हैं से 1002 एंड बी को पिक करते हैं से -1002. अगर मैं ये मैट्रिक्स पिक करूं, दिस ए हैज डिटर्मिनेंट 2 पॉजिटिव, डिटर्मिनेंट ऑफ बी इज नेगेटिव, एंड ए प्लस बी अगर आप फाइंड करेंगे फॉर टी इज इक्वल टू 1/2, सो दिस विल गिव यू 1-1, दैट एंट्री बिकम 0, दिस इज 0, दिस इज 0, एंड दिस एंट्री इज 4. सो योर मैट्रिक्स विल बी दिस, बट दिस मैट्रिक्स इज नॉट इन्वर्टेबल. सो सी टी इज नॉट इन्वर्टेबल फॉर ईच टी. ऑप्शन बी, देर इज अ टी नॉट इन 01 सच दैट सी टी नॉट इज, देर इज अ टी नॉट इन सी इन 01 सच दैट सी टी नॉट इज नॉट इन्वर्टेबल. सो दिस इज अ पर्टिकुलर एग्जाम्पल फॉर दैट. दिस इज सेटिस्फाइंग ऑल द हाइपोथेसिस एंड दिस सेटिस्फाइंग ऑप्शन बी. There is a t naught. Choose your t is to be 1/2, such that c t naught is not invertible. Option C, c t is not invertible for each t. ये भी option false है. C t is not invertible for each t. तो अगर आपने t को zero कर दिया, so your c t is going to be b and b is invertible. So this option is false. ऑप्शन सी, ऑप्शन डी, सी टी इज इन्वर्टेबल फॉर ओनली फाइनाइटली मैनी वैल्यूज ऑफ टी. क्या जरूरी है सी टी इज इन्वर्टेबल फॉर ओनली फाइनाइटली मैनी वैल्यूज ऑफ टी? देखिए, अगर मैं ए को पिक कर लेता हूँ, से ए इज 1001, बी को पिक कर लेते हैं -3003. सो दिस इज माई बी मैट्रिक्स, दिस इज माई ए मैट्रिक्स, दिस इज सेटिस्फाइंग ऑल द हाइपोथेसिस. So your C of T will be T times this and 1 minus T times this. So you will be having, this entry is T minus T plus 1 minus 3 times T. This entry will be 0, this entry will be 0. This entry is T plus 1 minus T plus 1 minus T times 3. So this will give you T plus 1 minus T times 3, that is 3-2t. This entry is 0, this entry is 0, this entry is, sorry, this is -3. So this is -3 + 2t, and this is 3-2t. Calculation aap verify kar lena ek bar. So this is -3 + 2t, this is 3-2t, and t is lying between 0 and 1. So -3 + 2t, chaliye isko aur large kar lete hain. Let us make is make it 4. Let us make it -4. This will be 4. So this will be 4. Ek second. A ko banate hain 1001. B को बनाते हैं से 3-0-0-3. डिटर्मिनेंट ऑफ A इज पॉजिटिव, डिटर्मिनेंट ऑफ B इज नेगेटिव. C ऑफ T फाइंड करते हैं. C ऑफ T विल बी T प्लस 1-t टाइम दिस. सो T प्लस 1-t टाइम 3, दिस इज 0, दिस इज 0, दिस इज T प्लस 1-t टाइम -3. दिस विल गिव यू, दिस इज 3-3t. And plus t, that is 3-2t, 0, 0, and this will give you t plus -3 + 3t.
So this entry is going to be minus 3 and plus 3t plus t plus 4t. So observe this entry. This t is lying between 0 and 1. Agar main t ko lie kara dun 0 and 1 ke beech mein, minus 2 se multiply karte hain. So minus 2 less than t minus 0, that is 0. So minus 2 se 3 ko add karte hain. So 1 bigger than 3 minus 2t less than 1. So I have added 3. So this will lie between 1 and 3. So 3 minus 2t आपका 1 और 3 के बीच में लाई करेगा, विच इज़ अ नॉन जीरो क्वांटिटी. सो दिस एंट्री इज ऑलवेज नॉन जीरो एंड दिस एंट्री बेसिकली दिस रिप्रेजेंट द लाइन जॉइनिंग बिटवीन, दिस रिप्रेजेंट द लाइन जॉइनिंग बिटवीन 1 एंड माइनस 3. तो ये 1 और माइनस 3 के बीच में लाइन होगी. सो दिस विल गिव मी सो this t is lying between 0 and 1. T को मैं करता हूँ strictly 1 और 0 के बीच में, 4 से multiply करते हैं तो 0 less than 4t less than 4, minus 3 करते हैं so 0 less than minus 3 less than 4t minus 3 less than 1. So this will lie between minus 3 and 1. तो आपको t को ऐसे restrict करना है कि ये जो value है कभी 0 नहीं ले. अगर ये 0 लगी तो problem हो जाएगी इसको. So I can pick this minus 3 plus 4t, this entry. So I am just taking this entry in between 0 and 1. यहाँ पर भी इसको problem हो रही है. चलिए माइनस प्लस 3 करते हैं. सो 3 लेस देन 4t लेस देन 4, 4 से डिवाइड लगाते हैं 3 बाई 4 लेस देन t लेस देन 1. तो अगर आपने t को ये पिक करा है 3 और 3 बाई 4 और 1 के बीच में, सो दिस इज ऑलवेज नॉन जीरो क्वांटिटी. दिस इज ऑलवेज नॉन जीरो क्वांटिटी फॉर t इज लाइंग बिटवीन 3 बाई 4 टू 1. एंड हेयर आई हैव फॉर दिस एंट्री आई हैव पिक्ड t टू बी in between 0 and 1. So let's fix 3 by 4 less than t less than 1. So for these t, the ct is always invertible for these matrices, and there are uncountably many numbers between 3 by 4 and 1. So this ct is invertible for finitely many values of t. This is false because the ct is invertible for each t lying between 3 by 4 and 1 for these matrices. So ct is invertible for uncountably many values. So option B is only correct. चलिए क्वेश्चन नंबर 10 पे आते हैं. लेट ए बी एन एन क्रॉस एन रियल मैट्रिक्स, पिक द करेक्ट आंसर फ्रॉम द फॉलोइंग. ऑप्शन ए, ए हैज एटलीस्ट वन रियल आइगन वैल्यू. क्या जरूरी कोई मैट्रिक्स है तो उसके पास सारी रियल आइगन वैल्यू होंगी. मैं ए को बनाता हूं 0 1 1 0, यहां माइनस कर देते हैं तो उसकी कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल हो जाएगी एक्स स्क्वायर प्लस 1, बट दिस हैज ओनली टू रूट्स आयोटा एंड माइनस आयोटा. सो दिस मैट्रिक्स डज नॉट हैव एनी रियल रूट. बट अगर डिग्री ऑड कर देगा, सॉरी अगर मैट्रिक्स का ऑर्डर ऑड हो जाएगा तो पॉसिबल है कि एटलीस्ट एक रियल आइगन वैल्यू मिलेगी, क्योंकि अगर आपने ऑर्डर ऑड कर दिया तो कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल का जो डिग्री होगी वो डिग्री ऑड हो जाएगी, एंड एवरी ऑड डिग्री पॉलिनोमियल हैज एटलीस्ट वन रियल रूट. ऑप्शन बी, फॉर ऑल नॉन जीरो वेक्टर्स यू एंड डब्ल्यू इन आर एन, ए डब्ल्यू ट्रांसपोज ए वी इज पॉजिटिव. फॉर ईच यू एंड डब्ल्यू इन आर एन द क्वांटिटी ए डब्ल्यू ट्रांसपोज इन टू ए वी इज पॉजिटिव फॉर ईच नॉन जीरो यू डब्ल्यू वी यू एंड डब्ल्यू. अगर मैं वी को आइगन वेक्टर बना दूं एंड जीरो के करस्पॉन्डिंग आइगन जीरो के करस्पॉन्डिंग, सो दिस क्वांटिटी इज गोइंग टू बी जीरो. ए को मैट्रिक्स बनाते हैं से 0 1 0 0, सो दिस इज माय नीलपोटेंट मैट्रिक्स, एंड चूज योर वी टू बी आइगन वेक्टर. इसके अगर आप आइगन वेक्टर निकालेंगे तो सेकंड कंपोनेंट जीरो कर दो, से दिस इज वी1 दिस इज जीरो. सो दिस इज ऑलवेज एन आइगन वेक्टर करस्पॉन्डिंग टू जीरो. यू कैन ऑब्जर्व ए ऑफ वी
बराबर जीरो. दिस वी इज नॉन जीरो इन जनरल. यू कैन चूज योर वी वन आर्बिट्ररीली. सो दिस वी इज नॉन जीरो बट दिस क्वांटिटी इज गोइंग टू बी जीरो फॉर एवरी डब्ल्यू यू चूज. सो फॉर सच फॉर दिस वी एंड दिस ए द ऑप्शन बी इज फॉल्स. ऑप्शन सी एवरी आइगन वैल्यू ऑफ ए ट्रांसपोज ए इज नॉन नेगेटिव रियल नंबर. चलिए इसको प्रूफ करते हैं. अज्यूम करते हैं लेट लैम्डा बी एनी आइगन वैल्यू ऑफ ए ट्रांसपोज ए. दैट इज आई हैव अ नॉन जीरो वेक्टर एक्स इन आर एन सच दैट ए ट्रांसपोज ए एक्स इज इक्वल टू लैम्डा एक्स मल्टीप्लाई विद एक्स ट्रांसपोज फ्रॉम लेफ्ट. आई विल बी हैविंग एक्स ट्रांसपोज ए ट्रांसपोज ए एक्स इज लैम्डा एक्स ट्रांसपोज एक्स. नाउ दिस रिप्रेजेंट ए एक्स ट्रांसपोज इन टू ए एक्स विच इज लैम्डा एक्स ट्रांसपोज एक्स एंड आई नो दैट दिस एक्स इज अ नॉन जीरो वैक्टर. सो दिस क्वान्टिटी इज ऑलवेज बिगर देन और इक्वल टू जीरो. दिस इज बिगर देन और इक्वल टू जीरो. वाई? बिकॉज दिस ए एक्स ट्रांसपोज ए एक्स इज बिगर देन और इक्वल टू जीरो. बिकॉज दिस ए एक्स इज अ मेंबर ऑफ आर एन. अगर तो ये ए एक्स इज ऑफ द फॉर्म वाई इन आर एन बिकॉज ए इज एन क्रॉस एन मैट्रिक्स एक्स इज एन क्रॉस वन वैक्टर. सो ए एक्स इज अ मेंबर ऑफ आर एन. लेट मी कॉल दिस वाई. सो फाइंड वाई ट्रांसपोज वाई. दैट इज वाई वन वाई टू वाई एन वाई वन वाई टू वाई एन. दिस विल गिव यू वाई वन स्क्वायर प्लस वाई टू स्क्वायर प्लस अप टू वाई एन स्क्वायर एंड दिस इज ऑलवेज बिगर देन और इक्वल टू जीरो. सो दिस लेफ्ट क्वांटिटी इज बिगर देन और इक्वल टू जीरो. हैंस दिस इज बिगर देन और इक्वल टू जीरो एंड दिस इज एक्स ट्रांसपोज एक्स. दिस इज अगेन ऑफ दिस फॉर्म. सो दिस इज बिगर देन और इक्वल टू जीरो. प्रोडक्ट ऑफ टू क्वांटिटी इज बिगर देन और इक्वल टू जीरो एंड वन क्वांटिटी इज बिगर देन और इक्वल टू जीरो. सो द सेकेंड वन हैज टू बी नॉन नेगेटिव. दिस विल फोर्स दिस लैम्डा वन दिस लैम्डा इज बिगर देन और इक्वल टू जीरो. एंड देर इज वन मोर वे यू कैन थिंक. इफ यू हैव स्टडीड इनर प्रोडक्ट स्पेसिस वेल एंड यू हैव स्टडीड नॉर्म वेल देन यू कैन थिंक इन दिस वे. दिस ए एक्स ट्रांसपोज ए एक्स दिस रिप्रेजेंट अ स्टैंडर्ड इनर प्रोडक्ट एंड स्टैंडर्ड इनर प्रोडक्ट ऑफ एक्स कॉमा एक्स इज बिगर देन और इक्वल टू जीरो इफ एंड ओनली इफ इनर प्रोडक्ट ऑफ एक्स कॉमा एक्स इज जीरो इफ एंड ओनली इफ एक्स इज जीरो. सो यू कैन चूज योर इनर प्रोडक्ट ऑफ एक्स कॉमा वाई एज एक्स इनर प्रोडक्ट ऑफ एक्स कॉमा वाई एज एक्स ट्रांसपोज वाई और वाई ट्रांसपोज एक्स रादर. तो दिस रिप्रेजेंट द इनर स्टैंडर्ड इनर प्रोडक्ट और यू कैन कॉल दिस एज अ डॉट प्रोडक्ट. जो आपने वेक्टर में पढ़ा हुआ है वो डॉट प्रोडक्ट यही है. इस x को रिप्लेस करते हैं ax से y को रिप्लेस करते हैं ax से. सो आई विल हैव ax ट्रांसपोज ax एंड आई नो दैट इनर प्रोडक्ट ऑफ x कॉमा x इज ऑलवेज बिगर देन और इक्वल टू जीरो. सो आई कैन यूज दिस मेथड ऑल्सो एंड आई कैन यूज द सिंपल डॉट प्रोडक्ट. बेसिकली दिस इज जस्ट अ पर्टिकुलर केस ऑफ दिस. सो लैम्डा हैज टू बी नॉन नेगेटिव. सो यू टेक एनी आर्बिट्री आइगन वैल्यू दैट मस्ट बी नॉन नेगेटिव. सो ऑप्शन सी इज ट्रू. ऑप्शन डी आई प्लस ए ट्रांसपोज ए इज इन्वर्टेबल. सिंस आई प्लस ए ट्रांसपोज ए इज अ पॉलीनोमियल इन ए ट्रांसपोज ए. आइगन वैल्यू ऑफ आई इज 1 1 1 1 1. आइगन वैल्यूज ऑफ ए ट्रांसपोज ए इज ऑलवेज नॉन नेगेटिव. तो इन दोनों की इस पूरे की जो आइगन वैल्यू आएंगी वो हमेशा 1 प्लस समथिंग आएंगी. तो जो ए ट्रांसपोज ए की आइगन वैल्यू होगी उसको आप 1 में ऐड करते जाओगे तो यू विल बी गेटिंग आइगन वैल्यूज. सो आइगन वैल्यूज ऑफ आई प्लस ए ट्रांसपोज ए इज ऑलवेज बिगर देन और इक्वल टू 1. सो ईच आइगन वैल्यू इज नॉन जीरो. So this matrix is invertible because determinant of this matrix is a product of eigenvalues. So this matrix is invertible. So C and D. Question number 11. Question number 11 is important. एक एक टर्म को बहुत अच्छे से समझते हुए चलना. Let a1, a2, an and b1, b2, bn, b2 basis for Rn. Let P be a n cross n matrix with real entries such that Pai is equal to Bi. देखिए यहां से मैं आपको एक चीज बता दूं. अगर कोई भी मैट्रिक्स है या चलिए वो अभी रहने दीजिए. जब मुझे लगे बताने लायक चीज होगी तो मैं आपको बता दूंगा. अभी उसका कुछ काम नहीं है. पी ऑफ ए आई बराबर बी आई. बस आप सोच के देखना एक बार. अगर कोई भी लीनियर ऑपरेटर है
जो किसी एक बेसिस को दूसरी बेसिस पर मैप कर रहा है, तो सोच के देखना वो इन्वर्टेबल बनेगा या नहीं बनेगा। पी ऑफ ए आई बराबर बी आई फॉर ईच आई वन टू अप टू एन। सपोज दैट एवरी आइगन वैल्यू ऑफ पी इज आइदर माइनस वन और वन, दैट मीन्स पी इज इन्वर्टेबल। सो पी की जो आइगन वैल्यू है लैम्डा ऑफ पी इज आइदर वन और माइनस वन। लेट क्यू इज इक्वल टू आई प्लस टू पी। सिंस आइगन वैल्यू ऑफ पी इज वन माइनस वन, सो आइगन वैल्यू ऑफ टू पी विल बी आइदर टू और माइनस टू। सो आइगन वैल्यू ऑफ की क्यू आइदर थ्री और वन और माइनस वन, बिकॉज आइगन वैल्यू ऑफ आई इज वन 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 वन, आइगन वैल्यू ऑफ टू पी इज टू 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 एंड माइनस टू टू टू। तो अगर आप इनको ऐड करोगे सो यू विल बी गेटिंग आइगन वैल्यूज ऑफ क्यू इज आइदर थ्री और माइनस वन। सो दिस थिंग इज क्लियर, एंड आइगन वैल्यूज ऑफ क्यू इज नॉन जीरो, हेंस दिस क्यू इज इन्वर्टेबल। एंड डिटर्मिनेंट डिपेंड्स अपॉन द आइगन द मल्टीप्लिसिटी ऑफ आइगन वैल्यूज। चलिए ऑप्शन पे आते हैं। अ सेट ए आई प्लस टू बी आई इज ऑल्सो अ बेसिस ऑफ बी, क्या ये भी बेसिस बनेगा? देखिए ए आई प्लस टू बी आई वेयर आई इज वन टू अप टू एन, दिस ऑल्सो फॉर्म्स अ बेसिस। अगर मैं ये शो कर दूं, बिकॉज इन दिस सेट वी हैव एग्जैक्टली एन एलिमेंट, अगर मैं ये शो कर दूं ये लीनियरली इंडिपेंडेंट है, देन आई एम डन। चलिए इसका कोई भी लीनियर कॉम्बिनेशन लेते हैं, से समेशन अल्फा आई ए आई प्लस टू बी आई वेयर आई इज वेरिंग फ्रॉम वन टू एन। सो आई एम जस्ट टेकिंग एनी आर्बिट्री लीनियर कॉम्बिनेशन ऑफ जीरो। अगर मैं सारे अल्फा आई को जीरो शो कर दूं देन आई एम डन। सिंस ए आई प्लस टू बी आई, पी ऑफ ए आई बराबर टू बी आई, पी ऑफ ए आई बराबर बी आई, अगर मैं इसमें टू से मल्टीप्लाई कर दूं आई विल बी गेटिंग टू टाइम्स पी ए आई। सो दिस इज सेम एज समेशन आई इज रनिंग फ्रॉम वन टू एन अल्फा आई, दिस इज ए आई प्लस टू ऑफ पी ऑफ ए आई इज जीरो मैट्रिक्स, सॉरी जीरो वेक्टर। सिंस दिस क्यू बी इज इक्वल टू आई प्लस टू पी, सो इफ आई टेक दिस ए आई कॉमन कॉमन फ्रॉम राइट, दिस विल गिव मी समेशन आई इज रनिंग फ्रॉम वन टू एन अल्फा आई आई प्लस टू पी ए आई बराबर जीरो। नाउ दिस इज आई प्लस टू पी सेम एज क्यू, सो दिस इज सेम एज समेशन आई इज रनिंग फ्रॉम वन टू एन क्यू ए आई इज जीरो and I will have alpha I also, and I know that this Q is invertible. So what can I say about this? This summation alpha I Q of A I is zero. अगर आप इसको open करेंगे so I will be having or this basically nothing, this is same as Q summation I is running from 1 to n अल्फा आई ए आई इज जीरो एंड दिस क्यू इज इन्वर्टेबल मैट्रिक्स एंड दिस इज अ वेक्टर इन आर एन। अगर आप अल्फा वन ए वन अल्फा टू ए एन टू प्लस अप टू अल्फा एन ए एन इन सबको ऐड करोगे तो यू विल बी गेटिंग अ वेक्टर इन आर एन। सो दिस इज अ पर्टिकुलर वेक्टर इन आर एन एंड दिस क्यू इज इन्वर्टेबल मैट्रिक्स। सो दिस ओवरऑल विल गिव यू अ सिस्टम ऑफ एन लीनियर इक्वेशन। सो दिस विल गिव यू अ सिस्टम ऑफ एन लीनियर इक्वेशन वेयर एक्स इज summation alpha I A I, and I know that if Q is invertible this system has unique solution and unique solution is Q is zero vector. So this system will force summation alpha I A I is zero because this Q is invertible. So this is the use of invertibility. So this is summation alpha I A I is zero and I know that this A I is a basis. अगर मैं बेसिस के रिस्पेक्ट में जीरो का लीनियर कॉम्बिनेशन लूंगा सो आई विल हैव ओनली ट्रिवियल लीनियर कॉम्बिनेशन। सो फ्रॉम हियर आई विल हैव अल्फा आई इज जीरो फॉर ईच आई। सो इफ ईच अल्फा इज जीरो हैंस दिस जीरो हैज ओनली ट्रिवियल लीनियर कॉम्बिनेशन, हैंस दिस सेट इज अ लीनियरली इंडिपेंडेंट सेट। एंड बेसिस में एन एलिमेंट है एंड दिस इज अ लीनियरली इंडिपेंडेंट सेट विद एन एलिमेंट, सो दिस हैज टू बी अ बेसिस। ऑप्शन ए इज ट्रू। ऑप्शन बी क्यू इज इन्वर्टेबल, ट्रू। ऑप्शन सी एवरी आइगन वैल्यू ऑफ क्यू इज आइदर थ्री और माइनस वन, ट्रू। ऑप्शन डी
डिटर्मिनेंट ऑफ क्यू इज पॉजिटिव इफ डिटर्मिनेंट ऑफ पी इज पॉजिटिव. सी डिटर्मिनेंट ऑफ पी कितना होगा, 1 1 1 into -1 -1 -1, तो 1 तो कॉन्ट्रीब्यूट नहीं करेगा, सो -1 to the power k जितनी बार भी -1 अपीयर होगा. तो अगर p का डिटर्मिनेंट -1 हुआ, दैट इज -1 आइगन वैल्यूज अपियरिंग ऑड टाइम्स. अगर -1 आइगन वैल्यू p में ऑड टाइम अपियर होंगी, तो -2 टाइम p में ऑड टाइम अपियर होंगी, तो p q की आइगन वैल्यू कितनी बनेगी, 3 3 3 and -1 -1 ऑड टाइम. तो जितनी बार यहाँ पर -1 आइगन वैल्यू बनेगी, उतनी ही यहाँ पर -1 आइगन वैल्यू बनेगी. तो डिटर्मिनेंट ऑफ क्यू इज पॉजिटिव इफ डिटर्मिनेंट ऑफ पी इज पॉजिटिव. सो दिस इज ट्रू, ऑप्शन डी इज ऑल्सो ट्रू. क्वेश्चन नंबर 12. दिस क्वेश्चन इज बेस्ड ऑन निलपोटेंट ऑपरेटर. एक क्वेश्चन देखिए और भी आया था निलपोटेंट का, क्वेश्चन नंबर 5 जो मैंने आपको कराया था, एंड हर साल निलपोटेंट पे क्वेश्चन आने ही आने हैं. लेट टी बी अ एन क्रॉस एन मैट्रिक्स विद प्रॉपर्टी टी टू द पावर एन इज 0. अगर आप टी को एन टाइम ऑपरेट कर रहे हैं, यू आर गेटिंग अ 0. विच ऑफ द फॉलोइंग इज और आर ट्रू ऑप्शन. अगर कोई भी निलपोटेंट ऑपरेटर होता है तो उसकी कैरेक्टरिस्टिक पॉलीनोमियल आप लिख सकते हैं एक्स टू द पावर एन, बिकॉज दिस विल एनिहिलेट योर टी एन. और यू कैन से मिनिमल, और यू कैन क्रिएट अ पॉलीनोमियल पी एक्स विच इज एक्स टू द पावर एन, एंड दिस पी इज एनिहिलेटिंग योर टी. एंड मिनिमल पॉलीनोमियल ऑफ अ पॉलीनोमियल, मिनिमल पॉलीनोमियल ऑफ अ लीनियर ऑपरेटर ऑलवेज डिवाइड्स अ पॉलीनोमियल विच एनिहिलेट्स इटसेल्फ. सो मिनिमल पॉलीनोमियल ऑफ टी विल डिवाइड दिस पॉलीनोमियल बिकॉज दिस पॉलीनोमियल इज एनिहिलेटिंग टी. सो मिनिमल मस्ट डिवाइड दिस. So minimal will be some x to the power k, where k is less than or equal to n. So this is your minimal polynomial. And minimal ही है, and minimal में जितने factor होते हैं वो सारे eigen value बनते हैं. So from here you can conclude the characteristic polynomial of t must to be x to the power n. Option A, t has n distinct eigen value. False, because we know that 0 is the only eigen value which is appearing in मिनिमल. ऑप्शन बी, टी हैज़ 1 आइगन वैल्यू ऑफ मल्टीप्लिसिटी एन. क्लियर है, क्योंकि यहाँ पर कैरेक्टर में 0 आइगन वैल्यू जीरो एन टाइम अपीयर हो रही है. ऑप्शन बी इज ट्रू, 0 इज एन आइगन वैल्यू ऑफ 2, टी ट्रू. टी इज सिमिलर टू अ डायगनल मैट्रिक्स. अगर मैं टी को ये लूँ 0 1 0 0, मतलब टी का मैट्रिक रिप्रेजेंटेशन ये लूँ, तो टी स्क्वायर अगर आप करोगे तो यू विल बी गेटिंग 0 1 0 0 0 1 0 0 0 0 0. So this is satisfying this condition for n is equal to 2. And this matrix is a non-zero nilpotent matrix. And we know that every non-zero nilpotent matrix is not diagonalizable, because algebraic multiplicity of 0 is 2. And if you find geometric multiplicity of 0, that is nullity of t. Nullity of t is 1. So am is 0, am of 0 and gm of 0 are not same. So this t is not diagonalizable linear operator. So T is not similar to a diagonal matrix. So this false. So option B and C. Question number 13 is again important. देखिए, जब भी आपको कुछ इस टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे, आप जितना बेसिक से सोच सकते हो उतना बेसिक से सोचना. आपको सोचने में मजा आएगा एंड चीजों को करने में भी मजा आएगा. लेट ए बी एन एन क्रॉस एन मैट्रिक्स विद रियल एंट्रीज, डिफाइन अ नोटेशन x comma y subscript a as ax comma ay, and it is saying this x comma y subscript a defines an inner product if and only if. See, we can write the definition of inner product. This is the notation for inner product, and this is defined from v cross v to f. So this notation defines an inner product if it satisfies certain properties. Inner product of u comma u is 0 if and only if u is 0, and inner product of u is bigger than or equal to 0 for every u in vector space. Inner product of alpha u plus beta v comma w is same as alpha time inner product of u w plus beta time inner product of v w. That is, inner product is linear in first slot. Third, inner product of u comma v is same as inner product of
वी कॉमा यू कॉन्जुगेट. सो यू कैन चेंज योर कोऑर्डिनेट और यू कैन चेंज योर स्लॉट्स देन टेक कॉन्जुगेट. सो ऑल प्रॉपर्टी आर ट्रू फॉर ईच यू एंड वी इन वी एंड अल्फा एंड बीटा आर इन फील्ड. सो दिस रिप्रेजेंट एंड इनर प्रोडक्ट इफ इट सेटिस्फाई सर्टेन प्रॉपर्टी. सो वी हैव गिवन, आई एम अज्यूमिंग दिस इज रिप्रेजेंटिंग अ इनर प्रोडक्ट, देन वॉट आर द रेस्ट्रिक्शन आई कैन से. एक्स कॉमा वाई सबस्क्रिप्ट ए, दिस रिप्रेजेंट एन इनर प्रोडक्ट. सो आई शुड हैव इनर प्रोडक्ट ऑफ एक्स कॉमा एक्स सबस्क्रिप्ट ए इज बिगर देन और इक्वल टू जीरो, और आई कैन से दिस इज जीरो. यहां पर आप एक चीज लिख सकते हैं कि दिस इज पॉजिटिव फॉर ईच यू इज नॉन जीरो. सो इनर प्रोडक्ट ऑफ एक्स कॉमा एक्स इज जीरो इफ एंड ओनली इफ एक्स इज जीरो. दिस इज डिफाइंड एज ए एक्स कॉमा ए वाई का इनर प्रोडक्ट. सो दिस इज जीरो इफ एंड ओनली इफ ए एक्स इज जीरो. From here I can say this ax is 0 if and only if x is 0. ax is 0 if and only if x is 0. And I know that this represents the system of n linear equation. And system of n linear equation in n variable is 0 if and only if x is 0. This is true if and only if your a is invertible. Or you can say ax is 0 if and only if x is 0. That is your nullity is 0. एंड नलिटी जीरो है तो रैंक आपकी एन हो जाएगी मैट्रिक्स की. अगर इसकी रैंक एन हो गई सो ए इज अ इन्वर्टेबल मैट्रिक्स. सो आई कैन से ओनली ए इज इन्वर्टेबल. एंड वॉट अदर थिंग आई कैन यूज, अगर आप ये चीजें यूज करोगे सो यू विल नॉट गेट एनी एक्स्ट्रा बेनिफिट. आप ट्राई करना, पहले इसको ट्राई करना, इनर प्रोडक्ट ऑफ यू कॉमा यू इज जीरो और इनर प्रोडक्ट ऑफ एक्स कॉमा एक्स सबस्क्रिप्ट ए इज पॉजिटिव if and only if x is non-zero. This is defined as inner product of x comma ax is positive if and only if x is non-zero. And inner product of ax comma x, this is a inner product. So this inner product is positive if and only if ax is positive, if and only if x is non-zero. Sorry, this ax is non-zero. And I know that this ax is non-zero. Agar ye non-zero hai, so this a is invertible for non-zero x. So this you can observe. Agar ye ax non-zero hai, see, I can say this ax is equal to some y which is non-zero if and only if x is non-zero. Or from here I can directly say, because this is if and only if condition, so I can say ax is 0 if and only if x is 0 by using the negation. So by negation I will be getting ax is equal to 0 if and only if x is 0. So I'm getting same restriction. This implies a is invertible. So the only restriction I'm getting invertibility. And you can easily check, this represent an inner product, this represent an inner product. For if you check linearity in first slot, that will be holding good. And you can check conjugate symmetry. This is obvious because you are in real field. They have given a real matrix. Agar aap real field mein ho to conjugate ka koi meaning nahi hota. So conjugate symmetry will hold good. So yahan se aapko koi extra benefit nahi milega. So you will get only extra benefit from this segment. So ax is 0 if and only if x is 0. This will force this a is this is true if and only if a is invertible. So agar a invertible hua to uski nullity 0 ho jayegi and rank n ho jayegi. So option a and option b are if and only if cases. Option c, all eigenvalues of a are positive. Ki agar sari eigenvalue positive hai to zaruri hai ki uski rank n hogi, ya a has all positive eigenvalue if and only if a has rank n. अगर मैं एक ये मैट्रिक्स पिक करूं 1 माइनस 1 0 माइनस 1 फॉर 2 क्रॉस 2 सिस्टम, सो दिस विल गिव मी दिस ए डज नॉट हैव एनी पॉजिटिव आइगन वैल्यू बट नलिटी ऑफ ए इज 0 एंड रैंक ऑफ ए इज आल्सो 2. ऑप्शन डी, ऑल आइगन वैल्यूज ऑफ ए आर नॉन नेगेटिव.
जरूरी नहीं है, अगर आपने कोई जीरो पिक करा तो विल नॉट सेटिस्फाई। बट आप ये बोल सकते हो ईच आइगन वैल्यू ऑफ ए इज नॉन जीरो इफ एंड ओनली इफ ए इज इन्वर्टिबल। तो अगर ये ऑप्शन गिवन होता कि ईच आइगन वैल्यू ऑफ ए इज नॉन जीरो, देन दैट वॉज ट्रू। सो ऑप्शन ए एंड ऑप्शन बी, दिस रिप्रेजेंट एन इनर प्रोडक्ट इफ एंड ओनली इफ ए एक्स इज जीरो, इफ एंड ओनली इफ एक्स इज जीरो, इफ एंड ओनली इफ ए इज इन्वर्टिबल। तो ये इफ एंड ओनली इफ की वजह से ट्रू हो रहा है। क्वेश्चन नंबर अगेन 14, दिस इज अगेन अ ब्यूटीफुल क्वेश्चन। एक एक स्टेप को देखिए बहुत अच्छे से समझते हुए चलना। सपोज वी वन वी टू वी एन आर यूनिट वैक्टर्स इन आर एन सच दैट नॉर्म ऑफ वी स्क्वायर इज इक्वल टू समेशन आई इज रनिंग। पहले मैं आपको बेसिक से समझाऊंगा फिर कुछ एक्स्ट्रा चीजें बताऊंगा इस कॉन्सेप्ट पर। समेशन वी सॉरी नॉर्म ऑफ वी स्क्वायर इज इक्वल टू समेशन आई इज रनिंग फ्रॉम वन टू वी वन टू एन मॉड ऑफ इनर प्रोडक्ट ऑफ वी आई कॉमा वी मॉड स्क्वायर फॉर ईच वी इन आर एन देन डिसाइड द करेक्ट स्टेटमेंट। दे आर आस्किंग द ऑर्थोगोनलिटी ऑफ वी वन वी टू एंड वी एन। एंड दिस कंडीशन इज ट्रू फॉर ईच वी इन आर एन। अगर ये हर एक वी के लिए ट्रू है इसका कोई एक मेंबर पिक करते हैं। लेट वी वन के लिए बात करते हैं। नॉर्म ऑफ वी वन होल स्क्वायर विल बी सेम एज समेशन आई इज रनिंग फ्रॉम वन टू एन मॉड ऑफ इनर प्रोडक्ट ऑफ वी आई कॉमा वी वन मॉड स्क्वायर। अगर आप इसको ओपन करोगे तो यू विल बी गेटिंग मॉड ऑफ इनर प्रोडक्ट ऑफ वी वन कॉमा वी वन होल स्क्वायर प्लस मॉड ऑफ इनर प्रोडक्ट ऑफ वी टू कॉमा वी वन होल स्क्वायर प्लस अप टू मॉड ऑफ इनर प्रोडक्ट ऑफ वी एन कॉमा वी वन मॉड होल स्क्वायर। सो आई विल बी गेटिंग दिस कंडीशन। बट ऑब्जर्व जस्ट वन थिंग, वी नो दैट नॉर्म ऑफ वी इज डिफाइंड एज स्क्वायर रूट ऑफ इनर प्रोडक्ट ऑफ वी कॉमा वी। अगर आप स्क्वायर करेंगे तो ये रिमूव हो जाएगा। तो नॉर्म ऑफ वी का होल स्क्वायर बराबर इनर प्रोडक्ट ऑफ वी कॉमा वी। सो दिस इज योर इनर प्रोडक्ट ऑफ वी वन कॉमा वी वन। सो दिस विल गिव यू मॉड ऑफ नॉर्म ऑफ वी वन का होल स्क्वायर। बट नॉर्म इज ऑलवेज नॉन नेगेटिव सो देर इज नो नीड ऑफ मॉडुलस। सो दिस इज इक्वल टू नॉर्म ऑफ वी वन का स्क्वायर प्लस मॉड ऑफ वी टू कॉमा वी वन होल स्क्वायर प्लस अप टू मॉड ऑफ वी एन कॉमा वी वन का मॉड का स्क्वायर। सो दिस विल गेट कैंसिल आउट। दिस विल फोर्स मॉड ऑफ वी टू कॉमा वी वन स्क्वायर प्लस मॉड ऑफ वी टू कॉमा वी थ्री कॉमा वी वन का इनर प्रोडक्ट मॉड स्क्वायर प्लस अप टू मॉड ऑफ वी एन कॉमा वी वन का इनर प्रोडक्ट मॉड स्क्वायर। दिस क्वांटिटी इज जीरो। तो जैसे मैंने वी वन लिखा है आप वी टू के लिए लिखोगे तब आपके पास जो वी टू वाला टर्म होगा उसको छोड़ के सारे जीरो हो जाएंगे। वी थ्री वाला टर्म है तो वी थ्री को छोड़ के सारे जीरो हो जाएंगे। तो यहाँ से आप ये चीज़ चेक कर सकते हो कि आप वी वन के लिए लोगे तो वी वन वाला छोड़ के सारे टर्म जीरो, वी टू के लिए लोगे तो सेकेंड टर्म छोड़ के सारे जीरो, थ्री के लिए लोगे तो थर्ड वाला छोड़ के सारे टर्म जीरो। चलिए और चीज़ देखते हैं। ऑप्शन ए वी वन वी टू वी एन आर और म्यूचुअली ऑर्थोगोनल। क्या ये सारे ऑर्थोगोनल हैं? अगर ये ऑर्थोगोनल हैं तो मैं वी आई कॉमा वी जे का इनर प्रोडक्ट चेक करता हूँ। सो इनर प्रोडक्ट ऑफ वी आई कॉमा वी जे फॉर या पहले मैं एक वेक्टर को चेक करता हूँ। से इनर प्रोडक्ट ऑफ वी वन विद वी जे वेयर जे इज रनिंग फ्रॉम वन टू एन। सो आई कैन राइट दिस वी वन एज सो आई कैन राइट दिस वी वन और दिस इज इनर प्रोडक्ट ऑफ वी वन कॉमा सो आई कैन राइट वी जे इन टर्म्स ऑफ दिस। एक सेकेंड, एक चीज और ऑब्जर्व करते हैं। जो मैंने आपको ये चीज प्रूव कराई है दिस इज सेइंग दैट दिस सम इज जीरो एंड इन सम ईच क्वांटिटी इज नॉन नेगेटिव बिकॉज वी हैव मॉड एंड देन स्क्वायर। सो ईच क्वांटिटी इज नॉन नेगेटिव एंड सम ऑफ दिस क्वांटिटी इज गोइंग टू बी जीरो। सो आई कैन इम्प्लाई दिस विल फोर्स दैट मॉड ऑफ और दिस विल फोर्स इन अ प्रोडक्ट ऑफ वी टू कॉमा वी वन इज जीरो, इन अ प्रोडक्ट ऑफ वी थ्री कॉमा वी वन इज जीरो, इन अ प्रोडक्ट ऑफ वी एन कॉमा वी वन इज जीरो।
और आई कैन से इनर प्रोडक्ट ऑफ वी वन कॉमा वी आई इज जीरो वेयर आई इज रनिंग फ्रॉम टू टू एन, क्योंकि अगर ये जीरो हो रहा है तो इनका कॉन्जुगेट सिमेट्री लेके तो भी ये जीरो हो जाएगा. कॉन्जुगेट सिमेट्री यूज करेंगे तो आई विल बी गेटिंग इनर प्रोडक्ट ऑफ वी वन कॉमा वी टू का कॉन्जुगेट इज जीरो बाय टेकिंग कॉन्जुगेट बोथ साइड. And in the product of v1 comma v2 का conjugate is 0, this will force that in the product of v1 comma v2 is 0. तो आपने i के respect में लिया, so you are getting this condition. अगर आप j के respect में लोगे, तो आपके पास यहाँ पर j हो जाएगा, यहाँ पर i हो जाएगा. So I can see in the product of vi comma vj is 0 for each i is not equal to j. क्योंकि आपने one, जब one रखा था, तो वन का सबके साथ में जीरो आ रहा था एक्सेप्ट वन. टू रखोगे तो टू का सबके साथ जीरो आएगा एक्सेप्ट टू. सो इन अ प्रोडक्ट ऑफ वी आई कॉमा वी जे इज जीरो फॉर इच आई इज नॉट इक्वल टू जे. सो यहां से डायरेक्टली बोल सकते हैं कि दिस वी वन वी टू वी एन फॉर्म्स एन ऑर्थोगोनल सेट, एंड वी नो दैट एवरी ऑर्थोगोनल सेट इज अ लीनियरली इंडिपेंडेंट सेट. तो ये चीज आप यूज कर सकते हैं, एवरी ऑर्थोगोनल सेट इज लीनियरली इंडिपेंडेंट, दिस यू शुड नो. एंड एवरी ऑर्थोगोनल सेट इज गोनल सेट इज लीनियरली इंडिपेंडेंट. एंड आपको जो सेट गिवन है वी वन वी टू वी एन, इसमें सारे के सारे यूनिट वैक्टर है, यानी कि इनकी जो नॉर्म वैल्यू है वो वन है. सो दिस एस फॉर्म्स एन ऑर्थो नॉर्मल सेट. दिस इज एन ऑर्थो नॉर्मल सेट. ऑर्थो नॉर्मल बोलते हैं जिसमें सारे वैक्टर यूनिट वैक्टर हो और सबका सारे के सारे वैक्टर आपस में म्यूचुअली ऑर्थोगोनल हो. सो दिस सेट इज फॉर्म, दिस सेट फॉर्म्स एन ऑर्थो नॉर्मल सेट. एंड दिस is with n element and we are dealing with Rn. So this forms an orthonormal basis. So option A and option B are true. Option C and option D false हो जाएंगे. चलिए अब एक और method की बात करते हैं. अगर आप लोगों ने orthonormal basis को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा हुआ है तो एक चीज देखिएगा. मैं लेता हूं यू वन u2, un, this is an orthonormal basis. So this is an orthonormal basis. एक कोई एलिमेंट पिक करो Rn का, let v be any arbitrary element of Rn. Then this v can be written as summation अल्फा आई यू आई. दिस इज समेशन अल्फा आई यू आई. एंड व्हाट कैन यू से अबाउट दिस कॉन्स्टेंट अल्फाइज? कैन यू गिव मी सम एक्स्ट्रा थिंग फॉर दिस अल्फाइज? आई नो दैट दिस इज एन ऑर्थोनॉर्मल बेसिस. एक पर्टिकुलर केस देखिए, जैसे आपके पास ई वन ई टू En, ये आपकी स्टैंडर्ड बेसिस है. दिस ऑल्सो फॉर्म्स एन ऑर्थोनॉर्मल बेसिस. अब कोई भी v पिक करते हैं, से v इज ऑफ द फॉर्म v1 v2 vn. दिस कैन बी रिटन एज v1 e1 प्लस v2 e2 प्लस अप टू vn en. आप इस v का इनर प्रोडक्ट लो, या इस v का इनर प्रोडक्ट लो e1 के साथ में. v का इनर प्रोडक्ट e1 के साथ में लोगे, सो आई विल बी हैविंग इनर प्रोडक्ट ऑफ v1 e1 प्लस v2 e2 प्लस अप टू vn en एंड विद e1. वी नो दैट इनर प्रोडक्ट इज लीनियर इन फर्स्ट स्लॉट, सो दिस इज लीनियर इन दिस स्लॉट, सो आई कैन यूज द लीनियरिटी. आई विल बी हैविंग v1 हियर e1 कॉमा e1 प्लस v2 e2 comma e1 plus up to vn en comma e1. I know that this forms an orthonormal basis. अगर ये orthonormal है तो e1 का en के साथ 0 हो जाएगा, e1 का e2 के साथ सबके साथ 0 हो जाएगा except e1. So this will give me only v1 vector. This will give me only v1 vector. And this is my norm e1 का square which is 1. तो v का e1 के साथ लोगे, so this will give you first component. So this is your first constant. सिमिलरली अगर आप यहां पर भी लेते हो, सो दिस इज सेम एज समेशन आई इज रनिंग फ्रॉम 1 टू एन. फर्स्ट कॉन्स्टेंट इज वी कॉमा यू आई यू आई. सो दिस गिव्स यू द परमिशन. चलिए इसको भी देख लेते हैं कैसे करना होता है अगर आपके पास इन जनरल बेसिस है तो.
since v be any arbitrary element and this is my basis, so I can write this v as a linear combination of this ui's. Take v with ui inner product, this will give me alpha 1 u1 plus alpha 2 u2 plus alpha n un with u1. Here I am taking for u1, but I will change from uj's. So this will give me alpha 1 inner product of u1 comma u1 plus up to alpha n inner product of un comma u1 by using the linearity in first slot. And this is an orthonormal basis, so each element is orthogonal to rest. So u1 u1 ka inner product is non-zero, but baki sab ka zero ho jayega. This will give me alpha 1 into norm u1 ka whole square, which is alpha 1, because norm of u1 is 1, because we are in orthonormal basis. So this is my alpha 1. So aapko alpha 1 ki value jo aap likh sakte ho inner product of v comma u1. Similarly u2 ke sath check karna, so this will give you 2 here, to sare zero jayenge, yahan pe alpha 2 bachega, ye u2 ho jayega. So this will be your alpha 2. So alpha 2 ki value inner product of v comma u2 jo aapko given tha, norm of v ka square barabar summation I is running from 1 to n mod of inner product of vi comma v ka mod ka whole square. To mujhe ye jo term given hai, these are basically your constant alpha 1 alpha 2 and alpha n's with respect to some orthonormal basis. So this is the extra thing you should know. 14 ke option ho jayenge a and option b. 15 is the last question of this segment. Let v is equal to collection of all function from close 0 1 to r such that f is a polynomial of degree n. So this v is a collection of all polynomials of degree n over real. चलिए इसको इसी फॉर्म में लिखते हैं जिसमें गिवन है. कलेक्शन ऑफ ऑल फंक्शन डिफाइन फ्रॉम क्लोज 0 1 टू r एंड दिस f इज अ पॉलिनोमियल ऑफ डिग्री लेस देन और इक्वल टू n. आई नो द बेसिस फॉर दिस, सो आई कैन डायरेक्टली राइट द बेसिस फॉर दिस व्हिच इज 1x x स्क्वायर अप टू x टू द पावर 10. Write a matrix A which is Aij such that each Aij is 0 to 1, Fix, Fjx, Dx, where Fix is defined as x to the power I for I is 1, 2 up to n. Sorry, I is running from 0 to 1 up to n. So this is my Fix. Option A, dimension of V is n. Clearly this beta has exactly, sorry, this is for n. This beta has exactly n plus 1 linearly independent vector. So basis of this V is n plus 1. Option A, false. Option B, dimension of V is bigger than n. True. Option C is A is non-negative definite. That is, inner product of AV comma V is bigger than or equal to 0. And option D, determinant of A is positive. चलिए इसकी बात करते हैं. Aij आपको गिवन है 0 टू 1, Fix, Fjx, Dx. अगर आप इस मैट्रिक्स को लिखना स्टार्ट करोगे, सो योर मैट्रिक्स विल बी a11 एंट्री कितनी हो जाएगी आपकी f1x into f1x dx एंड f1 की वैल्यू है x की पावर 0. वन सेकेंड, आपको ये जो गिवन है एफ जे एक्स इज इक्वल टू एक्स टू द पावर जे. आई थिंक इसमें कुछ मिस्टेक है बिकॉज एफ जे एक्स आपका जे रन कर रहा है जीरो से लेके एन तक, एंड जो आपका पॉलिनोमियल होगा वो भी आपका जीरो से लेकर एन तक ही रन करेगा. सो दिस मैट्रिक्स विल बी ऑफ ऑर्डर एन प्लस वन क्रॉस एन प्लस वन. ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है. तो आप एंट्री फाइंड करोगे ए वन वन एंट्री. अब ए वन वन एंट्री फाइंड करोगे, सॉरी पहले आपको ए जीरो जीरो फाइंड करना पड़ेगा. सो ए जीरो जीरो विल बी इंटीग्रेशन जीरो टू वन डी एक्स, दैट विल गिव यू वन. दिस एंट्री इज वन.
ए वन टू फाइंड करोगे यू विल बी गेटिंग जीरो टू वन एक्स डी एक्स दैट इज वन बाई टू एंड ए टू वन भी आपकी आ जाएगी वन बाई टू. सो दिस एंट्री इज वन बाई टू, दिस एंट्री इज वन बाई टू. नेक्स्ट एंट्री फाइंड करोगे वन बाई थ्री, दिस इज वन बाई थ्री, दिस इज वन बाई थ्री. नेक्स्ट फाइंड करोगे वन बाई फोर, वन बाई फोर, वन बाई फोर, वन बाई फोर एंड सो वन. तो ये आपके पास इस टाइप की मैट्रिक्स बनेगी. यू कैन ऑब्जर्व दिस मैट्रिक्स इज सिमेट्रिक एंड वी नो दैट अ सिमेट्रिक मैट्रिक्स इज पॉजिटिव डेफिनेट इफ एंड ओनली इफ ईच आइगन वैल्यू इज पॉजिटिव. एंड वन मोर थिंग, वन वी नो अ सिमेट्रिक मैट्रिक्स इज पॉजिटिव डेफिनेट इफ एंड ओनली इफ ईच माइनर इज पॉजिटिव. माइनर मतलब फर्स्ट मैट्रिक्स, जैसे फर्स्ट ये, देन सेकंड प्रिंसिपल माइनर, देन थर्ड प्रिंसिपल माइनर. तो अगर ये सारे माइनर पॉजिटिव है देन वी से दिस मैट्रिक्स इज पॉजिटिव डेफिनेट. चलिए ये लिख लीजिए आप, अ सिमेट्रिक मैट्रिक्स इज पॉजिटिव डेफिनेट इफ एंड ओनली इफ ईच प्रिंसिपल माइनर इज पॉजिटिव. तो अगर आप इसका यूज करेंगे, सो आई एम जस्ट लीविंग वन प्रूफ. दिस मैट्रिक्स इज अ स्पेशल मैट्रिक्स एंड दिस मैट्रिक्स इज कॉल्ड हिल्बर्ट मैट्रिक्स. तो अगर आप इसके करस्पॉन्डिंग क्वाड्रेटिक फॉर्म डिफाइन करेंगे जिसको आप पॉजिटिव डेफिनेट बोलते हो, सो क्यू एक्स इज एक्स ट्रांसपोज ए एक्स. एंड ऑल्सो डिफाइन एन इनर प्रोडक्ट, एक इनर प्रोडक्ट डिफाइन करते हैं एफ आई कॉमा एक्स कॉमा एफ जे एक्स का. दिस इज डिफाइंड एज जीरो टू वन एफ आई एक्स कॉमा एफ जे एक्स. ट्राई करना, वेरीफाई करना कि दिस फॉर्म्स एन इनर प्रोडक्ट और नॉट. ये चलिए ये चीज़ छोड़ दीजिए, ये भी आपके काम की नहीं है. जिन लोगों ने हॉफमैन वगैरह किताबें पढ़ी होंगी तो उनको पता होगा कि हाउ टू डिफाइन इनर प्रोडक्ट यूजिंग द इंटीग्रेशन. तो आप चाहे तो हॉफमैन में देख सकते हैं या फिर आप डिफाइन करो क्यू एक्स बराबर एक्स ट्रांसपोज ए एक्स. सो दिस विल बी डिफाइंड एज एक्स वन एक्स टू एक्स एन. सो योर मैट्रिक्स ए एंड कॉलम वेक्टर एक्स वन एक्स टू एक्स एन. जब इसको सॉल्व करोगे तो यू विल बी गेटिंग दिस क्वान्टिटी इज ऑलवेज पॉजिटिव फॉर एवरी नॉन जीरो एक्स. सो दिस मैट्रिक्स इज पॉजिटिव डेफिनेट. या आप माइनर भी चेक कर सकते हो, जैसे फर्स्ट माइनर इज वन दिस इज पॉजिटिव, सेकंड माइनर चेक करोगे तो वन बाई थ्री माइनस वन बाई फोर. बिकॉज माइनर का मतलब जो इनका डिटर्मिनेंट होगा, फर्स्ट माइनर इज वन, सेकंड माइनर इज वन बाई थ्री माइनस वन बाई फोर दैट इज पॉजिटिव. देन थर्ड माइनर चेक करोगे तो थ्री क्रॉस थ्री मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट दैट विल ऑल्सो बी पॉजिटिव. सो यू कैन वेरीफाई ईच ईच प्रिंसिपल माइनर इज पॉजिटिव. सो दिस मैट्रिक्स इज पॉजिटिव डेफिनेट. एंड देर इज वन ब्यूटिफुल प्रूफ अवेलेबल इन गूगल. यू जस्ट सर्च हाउ टू शो हिल्बर्ट मैट्रिक्स इज पॉजिटिव डेफिनेट. तो वहाँ पर आपको कुछ काफ़ी अच्छा प्रूफ मिलेगा शो करने का कि हिल्बर्ट मैट्रिक्स को आप पॉजिटिव डेफिनेट कैसे शो करते हो. तो वो मैं लीव कर रहा हूँ उस प्रूफ को. बाकी आप स्टेटमेंट लिख सकते हो दिस हिल्बर्ट मैट्रिक्स इज ऑलवेज पॉजिटिव डेफिनेट एंड असिमेट्रिक मैट्रिक्स इज पॉजिटिव डेफिनेट इफ एंड ओनली ईच प्रिंसिपल माइनर इज पॉजिटिव. दैट मीन्स आपका जो हर एक मैट्रिक्स बनेगा स्मॉल ऑर्डर का, वो आपका डिटर्मिनेंट उसका पॉजिटिव होना चाहिए एंड स्टार्टिंग फ्रॉम दिस साइड. ऑप्शन ए इज नॉन नेगेटिव डेफिनेट दैट इज ए वी कॉमा वी इज बिगर देन और इक्वल टू जीरो फॉर ऑल वी. देखिए बेसिकली नॉन नेगेटिव डेफिनेट का मतलब होता है सेमी पॉजिटिव डेफिनेट. तो सेमी पॉजिटिव डेफिनेट और डेफिनेट में पॉजिटिव डेफिनेट में क्या फर्क होता है? आप पॉजिटिव डेफिनेट का मतलब होता है दिस क्यू एक्स इज एक्स ट्रांसपोज ए एक्स इज पॉजिटिव फॉर एवरी नॉन जीरो एक्स. सो दिस इज द डेफिनेशन फॉर पॉजिटिव डेफिनेट. एंड सेमी डेफिनेट की मतलब होता है, सेमी डेफिनेट का मतलब होता है कि दिस क्यू एक्स इज ऑलवेज पॉजिटिव फॉर एवरी नॉन जीरो एक्स एंड देयर एग्जिस्ट अ नॉन जीरो वाई सच दैट दिस फॉर्म इज गोइंग टू वैनिश. बट आपको ऑप्शन में कुछ इस टाइप से गिवन है, ए इज नॉन नेगेटिव डेफिनेट दैट इज इन द प्रोडक्ट ऑफ ए वी कॉमा वी इज बिगर देन और इक्वल टू जीरो फॉर एवरी वी. तो इन द प्रोडक्ट ऑफ ए वी कॉमा वी निकालोगे दैट इज वी ट्रांसपोज ए वी, तो वो हमेशा नॉन नेगेटिव आएगा बिकॉज दिस इज पॉजिटिव फॉर एवरी नॉन जीरो एक्स. अगर आप एक्स को जीरो पिक करोगे सो दिस क्वांटिटी इज नॉन नेगेटिव.
So this A is non-negative definite according to option C, but not according to me. According to me, अगर आप define करोगे तो semi-positive definite की definition अलग होती है. But according to option, this A is also non-negative definite. So these definitions varies from book to book or author to author. So option C and option D, C, D and option B. Three options are true. And please आप try करना कि Hilbert matrix को कैसे show करते हैं. This matrix is positive definite. So that is your homework. आज के लिए friends इतना ही करते हैं. इस पूरे सेगमेंट में हम लोगों ने सारे क्वेश्चन खत्म कर लिए हैं. अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं या फिर व्हाट्सएप पे पूछ सकते हैं. एंड इफ यू हैव एनी सजेशन फॉर अस देन यू आर ऑलवेज वेलकम. थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस सॉल्यूशन सीरीज.